ये देखिए सुबह-सुबह उठ के मुझे ये क्या मॉर्निंग व्यू देखने को मिलता है। नदी की आवाज़ आप सुन ही सकते हो कितनी ज़्यादा होती है यहाँ पर। इससे तो कान में दर्द होने लग जाता है। सुबह, शाम, दिन-रात बस यही सुनने को मिलती है। आजकल तो बहुत ज़्यादा पानी है इस नदी में। आप देख ही सकते हो इसका पानी और इसकी आवाज़ कितनी ज़्यादा है। क्या कर सकते हैं, सुननी ही पड़ेगी ये तो हमें।